हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्टडी ग्रुप पाठशाला। मैं अभिलाष और आज की जो क्लास है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, जितने भी तरह के आपके यूएफएम से रिलेटेड क्वेश्चन हो या जिस भी तरह के क्वेश्चन हो, उन सब के मैं आंसर आपको कवर कर दूंगा वीडियो बना के। तो ये वीडियो उसी पर होगा बेसिकली। इसमें इस क्लास में मैं आप सभी के जो भी डाउट्स हैं, जो आप सभी के क्वेश्चन हैं, उनके आंसर देने की कोशिश करूँगा। और कमेंट तो मेरे पास बहुत सारे आए थे, लेकिन उनमें से जो रेलिवेंट मतलब जो कॉमन कमेंट्स हैं, जो कॉमन चीज़ें हैं जो पूछी गई हैं, उनको ही मैं इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ। तो उससे आपको काफ़ी कुछ आपके जो डाउट्स हैं लेटर से रिलेटेड, एसए से रिलेटेड, जो आप गलतियाँ करके आए वो सब आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, साथ ही साथ कट ऑफ को भी थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, स्किल टेस्ट के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो कई सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज के वीडियो में, और आपको काफ़ी सारी चीज़ें नई मिलेगी सीखने को, और जो भी आपके डाउट होंगे ज़रूर क्लियर होंगे इस क्लास में। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले दोस्तों जो पहला कमेंट है ये है शुजा खान का। ये जो कमेंट है इसमें ये कह रहे हैं कि सर मैंने लेटर में न्यू दिल्ली लिख दिया, बस्टर छत्तीसगढ़ की जगह, बाद में कट करके करेक्ट किया, तो यूएफएम हो सकता है क्या? अब देखो, अगर आपने छत्तीसगढ़ और बस्टर छत्तीसगढ़ लिख दिया है कट करके, पहले आपने न्यू दिल्ली लिखा फिर कट करके बस्टर छत्तीसगढ़ लिखा है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपने केवल न्यू दिल्ली डाल के छोड़ दिया तब दिक्कत हो सकती थी, तब आपका यूएफएम में जाने के चांसेस थे। लेकिन अगर आपने इसको करेक्ट कर लिया है तो कोई इशू वाली बात नहीं है, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यूएफएम से रिलेटेड कोई इशू नहीं होगा। ठीक है, बाकी मैं आपको बता भी देता हूँ कौन सा टॉपिक पूछा गया था। फ्रीडम ऑफ स्पीच पर आपका ऐसे पूछा गया था, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन इन पब्लिक डिबेट्स। ये 250 वर्ड में पूछा गया था। लेटर में पूछा गया था आपसे कि यू राइट अ लेटर टू कंसर्न अथॉरिटी एसडीएम कलेक्टर ऑफ छत्तीसगढ़ बस्टर, यहाँ पर जगह का नाम दिया गया था, पिन कोड दिया गया था, रिगार्डिंग प्रॉब्लम फेस बाय योर कम्युनिटी इन ट्राइबल एरिया। ठीक है, यानी आप एक्टिविस्ट हैं जो कि ट्राइबल रीजन में वर्क कर रहे हो। आपको अपनी कम्युनिटी में जो भी प्रॉब्लम फेस की जा रही है उसके द्वारा उसको आपको एसडीएम को लेटर लिख के आपको उनको बताना था, है ना। तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो है, जो बेसिकली आपने जो एड्रेस था उसमें गलती की, तो कोई दिक्कत नहीं है, यूएफएम में नहीं जाएगी आपकी कॉपी। ठीक है, इसी तरह आगे हम लोग बढ़ते हैं। सुबीर घोष जो है ये कह रहे हैं कि आई हैव 117 ओबीसी इन चांस ऑफ गेटिंग सिलेक्शन। तो भाई देखो, मैंने कट ऑफ के ऊपर ऑलरेडी आपको वीडियो प्रोवाइड की हुई है। अगर आपने नहीं देखी अभी तक तो आप जाके देख लेना आई बटन में जा करके, और उसमें जो फाइनल से स्कोर कितना रह सकता है, आपका फाइनल सेफ स्कोर क्या है, ये सारी चीज़ें डिस्कस की हुई है। बाकी 170 अगर आप ओबीसी में लेके आ रहे हो तो आपको काफ़ी चांस है, काफ़ी ज़्यादा चांसेस है आपके सेलेक्ट होने के, क्योंकि ऑन एवरेज जो है आप ये मान के चलो 50 to 60 मार्क्स जो है आपको मिलने के चांसेस रहेंगे। और अगर आप थोड़ा सा भी अच्छा लिख के आते हो तो आपको अबव एवरेज भी यानी 70 तक मिल सकते हैं। कोई बड़ी बात नहीं है 70 तक लाना, क्योंकि लेटर जो था बहुत इजी था। हालांकि ऐसे में थोड़ा अनएक्सपेक्टेड था, लेकिन अनएक्सपेक्टेड चीज़ों में ही ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं, है ना। तो ये आप मान के चलो, आप अभी से तैयारी टाइपिंग की शुरू कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। अगला कमेंट है अंकित का। ये कहते हैं कि मैंने क्या क्या लिखा, इन्होंने बता रहे हैं कि क्या क्या लिखा है। इन्होंने लिखा है फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में। ठीक है, आर्टिकल जिसमें मेंशन है वो बताया है इन्होंने, कैसे फ्रीडम ऑफ स्पीच एक डेमोक्रेसी के लिए ज़रूरी है ये लिखा है इन्होंने। फ्रीडम ऑफ वॉइस एब्सोल्यूट नहीं है, और इसके क्या जो है ये सारी चीज़ें बताई हैं। कंक्लूजन एवरेज लिखा है, और सही है, मिसयूज़ नहीं करना चाहिए, ये सब इन्होंने लिखा है। तो ठीक है, आपने काफ़ी कुछ अच्छा लिखा है। और यहाँ पर ये डर क्यों रहा है भाई, एंडिंग सही से नहीं कर पाए। एंडिंग इन्होंने सही से नहीं की, इस वजह से थोड़ा सा नर्वस हो रहे हैं। और 256 वर्ड में इन्होंने अपना जो है लिखा है। ये पूछ रहे हैं कि 25 मिनिमम तो मिल ही जाएंगे ना। तो भाई यहाँ पर आपने अगर इतनी सारी चीज़ें लिखी हैं, कंक्लूजन भले ही आपने बहुत अच्छा नहीं लिखा, जितनी वैरायटी आप ऐसे में लेके आए हो उसके हिसाब से देखा जाए तो आपको 30+ मिलने चाहिए। अगर ऑन एवरेज की बात करें 30+ आपको आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि आपने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें जो है लिख डाली हैं। ठीक है, तो डिपेंड करता है एग्जामिनर के ऊपर। बाकी अगर आपने इतनी सारी चीज़ें लिखी हैं, क्योंकि एग्जामिनर जो होगा वो वेरिएशन ही देखेगा कि आप क्या क्या चीज़ें उसमें लिख रहे हो, कितनी अलग अलग तरह की चीज़ें आपने लिखी उसमें। जितनी ज़्यादा अलग चीज़ें लिखोगे उतना मतलब टॉपिक से रिलेटेड होना चाहिए, लेकिन उसकी इंपॉर्टेंस के फॉर्म में आप लिख रहे हो, ड्रॉबैक्स के बारे में बता रहे हो, इस तरह की चीज़ें जो वेरिएशन है टॉपिक से रिलेटेड वो होना चाहिए। वो जितना ज़्यादा होगा उतना ही बेटर रहेगा, है ना। तो मेरे हिसाब से आपको आराम से 30+ मिल जाएंगे, 30 ऑन एवरेज आपको मिल जाने चाहिए। ठीक है,
इसके बाद देखो दोस्तों, अगला कमेंट है तालिब खान का। ये कहते हैं मैंने लेटर में 130 वर्ड लिखा है, तो इन तो क्या करना चाहिए। अब देखो 131, आपका लेटर आया था 150 वर्ड्स में, ठीक है, आपका ±10% अलाउड होता है। इसका मतलब आपको लिखना चाहिए था मिनिमम 135 वर्ड्स में, आपने 131 वर्ड्स में लिखा है, तो इसकी कुछ पेनल्टी आपको लगेगी, कुछ मार्क्स आपके कटेंगे। आप ये मान के चलो 5 मार्क्स तक ऑन एवरेज आपके कट सकते हैं, ठीक है। जो मतलब एवरेज मार्क्स आपको मिलेंगे उससे भी 5 मार्क्स आपके कटेंगे। फॉर एग्जांपल अगर ऑन एवरेज आपको 30 मार्क्स मिल रहे हैं तो 2 से लेकर के 5 मार्क्स अराउंड कटेंगे। 5 अगर मान लें तो सीधे सीधे 25 मार्क्स फिर भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हो, क्योंकि वर्ड लिमिट का आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। और विदाउट अगर वर्ड लिमिट एक्सीड नहीं, वर्ड लिमिट बहुत ज़्यादा कम कर दोगे तो भी प्रॉब्लम हो जाएगी, राइट। तो अभी हालांकि यहाँ पर यूएफएम का एक केस नहीं बनेगा, लेकिन यह है कि आपके मार्क्स कटेंगे क्योंकि आपने वर्ड लिमिट को फॉलो नहीं किया, है ना। अगला देखो, जो शुभम शर्मा का कमेंट है, इसमें ये कह रहे हैं मैंने लेटर में सब्जेक्ट नहीं लिखा। देखो भाई, आपने अगर सब्जेक्ट नहीं लिखा है तो आपने फॉर्मेट को वायलेट किया है, ठीक है। जो फॉर्मेट है, फॉर्मेट जो है आपका लेटर का, उसको आपने वायलेट किया। तो फॉर्मेट के रिगार्डिंग, फॉर्मेट के आपको 5 मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। और 5 मार्क्स में आपने बेसिकली सब्जेक्ट नहीं लिखा, इसका मतलब आपको यहाँ पर कुछ मार्क्स तो कटेंगे। अब कोई ज़रूरी नहीं है 5 मार्क्स ही कटे, लेकिन ये आप मान के चलो 2 से 3 मार्क्स आपके यहाँ पर कटने 3 मार्क्स यहाँ पर कटेंगे। हालांकि यूएफएम में नहीं जाएगी आपकी कॉपी, ठीक है, ये आप ये मान के चलो, ठीक है। आपके फॉर्मेट के पूरे 5 मार्क्स होते हैं, तो इसमें आपके 2 से 3 मार्क्स कट सकते हैं, राइट। इसके बाद देखो, सौरभ ठाकुर जो है, इन्होंने कमेंट करके पूछा इंक्लूड ओनली दिस पॉइंट, इज इट वर्थ टू गेट एवरेज मार्क्स फ्रॉम दिस, ठीक है, प्लीज़ रिप्लाई। अब इन्होंने क्या क्या लिखा है ये जरा देखो। हार्डली एनी स्कूल रिमोट एरियाज वेयर ट्राइबल पीपल रहते हैं, ठीक है, तो सही लिखा है, करेक्ट है, रेलिवेंट है। इसके अलावा ड्यू टू लैक ऑफ एजुकेशन स्मॉल चिल्ड्रन गॉट इंगेज इन इरेगुलर एक्टिविटी, ठीक है। यहाँ पर इरेगुलर एक्टिविटी का मतलब यही कह रहे होंगे कि मतलब जो अदर एक्टिविटीज़ उनमें इन्वॉल्व हो जाते हैं एजुकेशन के अलावा, तो ये भी अराउंड ठीक है, गड़बड़ नहीं है, टोगुला टॉपिक है। जिससे नेक्सलिज्म वहाँ ज़्यादा है, नेक्सलिज्म के बारे में बात की, ये भी ठीक है, रेलिवेंट ही है। जो ट्राइबल एरियाज़ में नेक्सलिज्म की प्रॉब्लम होती है तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नो इलेक्शन ड्यू टू नेक्सलिज्म एक्टिविटी, पोलिंग बूथ इज गॉट लूटेड। देखो ये पूरी तरह से सही नहीं होगा, लेकिन फिर भी आपने लिखा है तो इसके मार्क्स नहीं कटेंगे। देखो इलेक्शन नहीं होता है ऐसा नहीं लिखना चाहिए, प्रॉब्लम आती है इलेक्शन में, ये आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर ठीक से थोड़ा सा इसको आपको करेक्ट करने की ज़रूरत है। हालांकि अब आप लिखा हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वहाँ पे एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस चीज़ को कैसे ट्रीट करते हैं, ठीक है। नॉन अवेलिटी ऑफ गुड मार्केट, मार्केट का देखो ये भी थोड़ा सा रेलिवेंट हो सकता है कि बहुत अच्छी मार्केट नहीं होंगी ट्राइबल एरियाज़ में, ठीक है। हालांकि उनकी जो ज़रूरतों की चीज़ें वो सब तो उनको मिल ही जाएंगी, है ना। तो ये सारी चीज़ें लिखी है। और एज अ मेजर जो है, गवर्नमेंट विद एनजीओ टू रीच आउट द ट्राइबल पीपल, मेक दम अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन, और फ्री एजुकेशन 8 to 14 है, ये सब इन्होंने बताया। तो ठीक है, काफ़ी चीज़ें आपने लिखी है, ठीक लिखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको एवरेज मार्क्स आसानी से मिल जाएंगे, नो इशू, राइट। अब देखो अगला कमेंट है रिंकी यादव का। रिंकी यादव जी कहती हैं सर लेटर में मैंने नक्सलवाद से होने वाली समस्या के बारे में बता दिया और एड्रेस वगैरह सब सही है, मुझे कितने मार्क्स मिल सकते हैं आपके अकॉर्डिंग, ठीक है। आप देखो नक्सलवाद के बारे में ही अगर आपने पूरा लेटर लिखा है तब तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है आपको, क्योंकि वहाँ पर आपको अपनी समस्याओं के बारे में बताना था, ठीक है। क्योंकि आप एक एक्टिविस्ट हो, और एक्टिविस्ट का काम क्या होता है कि जो आपके क्षेत्र में, जो आप किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए अगर काम कर रहे हो तो उस कम्युनिटी को क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, उस कम्युनिटी को किस तरह की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, उनको आपको लिखना है, ठीक है। तो कम्युनिटी नक्सलवाद जो है कि नेशनल इशू है, ठीक है, ये कोई ट्राइबल एरियाज़ में इशू नहीं है, ठीक है, ट्राइबल्स का कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो बड़ा आपको यहाँ पर थोड़ा सा, अगर पूरा का पूरा लेटर आपने नक्सलवाद के ऊपर लिख दिया है तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। हालांकि यूएफएम में नहीं जाएगी, लेकिन मार्क्स आपको यहाँ पर काफ़ी कम मिलेंगे, ठीक है। बिलो एवरेज आप ये मान के चलो, आपको अगर आपने ज़्यादातर नक्सलवाद के ऊपर ही लिखा है तो बिलो एवरेज आपको यहाँ पर मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, ये आप मान के चलो। थोड़ा सा आपको समझने की भी ज़रूरत है कि टॉपिक जैसा आया है उसके हिसाब से ही लिखना, उससे रेलिवेंट ही लिखना होता है ना। बिल्कुल भी अलग करके एक ही चीज़ पे नहीं लिखना होता, वेरिएशन लाना होता है ना। तो ये चीज़ थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखो।
अगला इसी तरह देखो, अजय कुमार जो हैं ये कह रहे हैं, सर आई रोट 2 वर्ड इन 1 बॉक्स 2 टाइम्स, इज देयर ए बिग इशू। देखो भाई, 2 बार अगर आपने ऐसा लिखा है तो ये इशू बन सकता है। टोटली डिपेंड करेगा एग्जामिनर के ऊपर, वो इस चीज़ को कैसे ट्रीट करते हैं। ठीक है, तो ये आप लोगों को पहले ही मना किया गया था कि किसी भी तरह से आपको सिंगल वर्ड ही लिखना है हर एक ब्लॉक में, एक ब्लॉक में 2 शब्द लिखने नहीं हैं। अगर आपने लिख भी दिया था तो आप कट करके अगले में लिख सकते थे, ऐसा भी कर सकते थे, लेकिन अब आप लिख आए हो तो ये टोटली डिपेंड करेगा एग्जामिनर के ऊपर कि वो क्या करता है, इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते। और मोस्टली केसेस में ये आप मान के चलो यूएफएम का केस नहीं है ये। ठीक है, अगर आपने कुछ जगह पे, 1-2 जगह पे लिख दिया है तो कोई बहुत बड़ा इशू नहीं हो सकता। ठीक है, हालांकि तो ये डिपेंड करेगा एग्जामिनर के ऊपर कि वो अगर इसको इशू मान लेते हैं तो बन सकता है, ऑल्दो ये बड़ा इशू नहीं है। तो यूएफएम का केस तो नहीं बनेगा मेरे हिसाब से, और ना ही बनना चाहिए। ठीक है, लेकिन हाँ, आपके कुछ मार्क्स कट हो सकते हैं, क्योंकि जो रूल्स हैं बेसिकली उसको आपने वायलेट किया है 2 वर्ड्स एक ब्लॉक में लिख कर, है ना, तो मार्क्स थोड़े बहुत आपके कट सकते हैं इस पर, राइट। इसके अलावा देखो, कृष्ण राज जो है इन्होंने बोला है, आई हैव वन इशू व्हेन आई राइटिंग द डिस्क्रिप्टिव एग्जाम 14 Feb इयरली आई स्टार्टेड राइटिंग कैपिटल लेटर। अब इन्होंने कैपिटल लेटर में लिखा है, देन आई डिसाइडेड नॉट कट दैट एंड कंटिन्यू राइटिंग कैपिटल इन एंड, इज परमिसिबल वेदर माई पेपर रिजेक्टेड और नॉट, प्लीज गिव मी रिप्लाई। देखो यहाँ पर जो बड़ा इशू है ये कैपिटल लेटर में इन्होंने लिखा है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ा इशू नहीं बन सकता, क्योंकि कैपिटल और स्मॉल लेटर का हालांकि कहीं पर कुछ मेंशन नहीं है, लेकिन आपकी कॉपी जो एग्जामिनर को अलग ही दिखाई देगी, क्योंकि सबने नॉर्मल तरीके से लिखा होगा, आपने कैपिटल लेटर में लिखा है तो आपकी कॉपी अलग ही दिखाई देगी। और एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपकी कॉपी को कैसे ट्रीट करते हैं। हालांकि यूएफएम का केस तो नहीं बनना चाहिए ये मेरे हिसाब से, बाकी आपके मार्क्स जरूर कट होंगे, क्योंकि आपको जिस तरह से लिखना चाहिए तो उस तरह से आपने नहीं लिखा है ना। तो यहाँ पर आप मान के चलो आपको जो मार्क्स मिलने वाले हैं कुछ कम ही मिलेंगे इस केस में। जो भी आपने लेटर या फिर जो भी आपने लिखी है, अगर पूरा ऐसे या फिर लेटर जो भी आपने लिखा है उसमें आपको मार्क्स कम मिलेंगे। यूएफएम का केस नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। ठीक है, अगला देखो कमेंट है पवन कुमार सिंह का। ये कहते हैं, सर मैंने रिसीवर्स एड्रेस और सब्जेक्ट में लाइन गैप करना भूल गया, तो कितने नंबर कटेंगे, प्लीज़ बताएं। देखो भाई, आप अगर लाइन गैप करना भूल गए तो कोई इशू नहीं है, कुछ नहीं कटेगा, 0 मार्क्स कटेंगे। ठीक है, कटेगा कुछ नहीं। ठीक है, मतलब आपको पूरे के पूरे मार्क्स मिलेंगे। अगर आप स्किप नहीं, मतलब जो स्पेस नहीं दे रहे हो, अगर भूल गए हो तो उसमें ये कोई बड़ा इशू नहीं होता है। ठीक है, आप कर सकते हो, फॉर्मेट में ये होता है, लेकिन अगर आप एक आध जगह अगर भूल जाते हो तो उसका बहुत बड़ा इशू नहीं होता, क्योंकि वो इतना उसको नहीं देखा जाता है ना। तो ये कोई बड़ा इशू नहीं है। हालांकि 1-2 मार्क्स आपके कट सकते हैं, अगर एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है, अगर वो चीज़ नोटिस कर लेते हैं तो 1-2 मार्क्स आपके कट सकते हैं, बाकी बहुत ज़्यादा मार्क्स नहीं कटेंगे आपके, तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा देखो, सोमेश जो हैं ये कहते हैं, सर मेरा रोल नंबर 1 नंबर ओवर राइट हो गया। वैसे तो क्लियरली पढ़ा जा सकता है, पर ध्यान से देखा जाए तो मैंने पहले 2 लिख दिया था, उसको 0 करना पड़ा। इस पर क्लियरली पढ़ा जा सकता है, तो ऊपर से पढ़ा नहीं चल रहा। अच्छा, पता नहीं चल रहा, कोई दिक्कत होगी क्या। ठीक है, तो यहाँ पर भी देखो, ओवरराइट अगर आपने किया है और क्लियरली अगर विजिबल है तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, तो उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वो जो बेसिकली जब आपकी कॉपी बेसिकली जांची जाएगी तो वो चीज़ें मेज़र ऑटोमेटिकली कर ली जाएगी। अगर आपने ओवरराइट किया है तो वो कोई बड़ा इशू नहीं है, नॉट अ बिग डील। ठीक है, इसके अलावा देखो, अगला जो है पवन कुमार का ही है यहाँ पर अगला कमेंट, सर मैंने ऐसे स्टार्टिंग अपने लोकतांत्रिक देश और संविधान से स्टार्ट किया हूँ, और इसी संविधान एक का प्रबंधन जो है स्पीच, फ्रीडम ऑफ स्पीच ऐसे लिखा हूँ, स्टार्टिंग सही है क्या सर? बहुत डर रहा हूँ, मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट है और अब क्या करें। देखो, यहाँ पर संविधान के ऊपर आपने लिखा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, संविधान का ही एक हिस्सा है फ्रीडम ऑफ स्पीच, ये भी सही है, तो कोई स्टार्टिंग अगर आपने ऐसे की है तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आपने उसमें और भी चीज़ें वेरिएशन लेके आए हो नहीं है, उसके बेसिस पे डिपेंड करेगा कि आपको टोटल मार्क्स कितने मिलते हैं, है ना। तो यहाँ पर कोई इशू नहीं है, तो नॉट अ बिग डील। ठीक है, इसमें कोई परेशान होने वाली ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा देखो दोस्तों, अगला है गौरव कुमार का कमेंट। इसमें कहा जा रहा है, इन्होंने बोला है कि सर मेरा
घंटी अंगूठे की छाप थोड़ी सी बॉक्स से बाहर चली गई तो यूएफएम तो नहीं लग जाएगा। देखो जो आपने थंब इम्प्रेशन दिया होगा वो अगर कॉपी जो बॉक्स उसके बाहर चली गई है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो बार जो मशीन होगी उससे वो कैप्चर करेंगे, रीड करेंगे। ठीक है, जैसे बार कोड कैप्चर होता है वैसे ही उसको भी कैप्चर किया जाता है। तो इसमें कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, वो आपका जेन्यून ही माना जाएगा, तो उसमें आपको कोई यूएफएम के चांस नहीं होंगे। ठीक है, तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा देखो अमरीश मिश्रा क्या कहते हैं, भैया मैंने एक ब्लैंक में दो दो वर्ड लिख दिए एक जगह, और एक जगह मैंने बहुत डार्क कर दिया है काट के, विल आई गेट यूएफएम बाय दिस डी? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आपको यहाँ पर किसी तरह का कोई यूएफएम का चांस नहीं है। आपने अगर काट के ठीक से लिख दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है। बस आप मल्टीपल वर्ड्स अवॉइड करना था आपको, और कुछ नहीं यहाँ पर करना था। अगर आपने काट के डार्क कर दिया है, दूसरा वर्ड आपने लिखा होगा वो दिखाई दे रहा है प्रॉपर, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यूएफएम में नहीं जाएगी आपकी कॉपी। ठीक है, इसके अलावा देखो दोस्तों, सुमन श्रॉफ जो है इन्होंने क्या लिखा है, सर मैंने ट्राइबल्स की प्रॉब्लम की जगह ट्राइबल्स की वजह से और लोगों को प्रॉब्लम लिख दी, क्या यूएफएम हो जाएगा? अब देखो ये आपने बिल्कुल ही उल्टा कर दिया, जो टॉपिक पूछा गया था उसके जस्ट रिवर्स लिख दिया। तो यहाँ पर देखो आपको यूएफएम में तो नहीं जाएगी कॉपी, लेकिन आपको इसके मार्क्स बहुत अच्छे नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपने जो आपको चीज़ दी गई थी उसको आपने रॉन्ग इंटरप्रेट किया है। ठीक है, तो रॉन्ग इंटरप्रेट करने की वजह से आपके यहाँ पर मार्क्स काफ़ी कटेंगे, आपको बिलो एवरेज मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे, आप ये मान के चलो। हालांकि यूएफएम में आपकी कॉपी नहीं जाएगी, यूएफएम के रिगार्डिंग कॉपी नहीं जाएगी, तो उसके लिए टेंशन मत लो। ठीक है, तो ये सारे जो थे इंपॉर्टेंट कमेंट थे जो मेरे को लगे आप लोगों से डिस्कस करने चाहिए, और आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है, ताकि आप आगे एग्ज़ाम में फोकस कर सको, बेसिकली टीयर 3 में स्किल टेस्ट के लिए तैयारी कर सको। इस वजह से मैंने इन सब के आपके कम डाउट्स जो है क्लियर कर दिए। ठीक है, बाकी कट ऑफ को आप लोग यहाँ से देख सकते हो, जो फाइनल कट ऑफ है कितनी जा सकती। कट ऑफ को लेकर के बहुत सारे कमेंट थे, तो मैंने सोचा इसमें कट ऑफ ही आपसे एक बार डिस्कस कर लूँगा। तो यूआर के लिए आप देख सकते हो, अगर आपकी इस रेंज में ये फाइनल कट ऑफ होगी, इस रेंज में अगर आपके फाइनल मार्क्स आ जाते हैं तो आप फाइनल कट ऑफ सिलेक्शन के लिए फाइनल कट ऑफ ही आपकी बन जाएगी। ठीक है, 230 से 235 यूआर, ओबीसी के लिए 225 से 230, ईडब्ल्यूएस जो है 220 से 226, एससी जो है 208 से 215, ऐसे ही एसटी का जो है 198 से 205, और एसएम का जो है 158 से 165। इस रेंज में अगर आपके मार्क्स बन रही है, इस बाउंड्री लाइन में है, तो आप मान सकते हो कि आपका चांस काफ़ी ज़्यादा है सिलेक्शन के लिए। ठीक है, तो ये आप इस चीज़ को भी आप यहाँ से देख लो और क्लियर कर लो, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अब आप टीयर 3 की तैयारी शुरू कर सकते हो, अभी से तैयारी शुरू कर दो स्किल टेस्ट की, क्योंकि आपको अभी जो लोग जिन्होंने अभी तक टाइपिंग स्टार्ट ही नहीं की, कभी टाइपिंग नहीं की, उनको कम से कम 2 से 3 महीने लगेंगे टाइपिंग प्रॉपर तरीके से सीखने में। सीखने का मतलब क्या है, उनको अपनी स्पीड बढ़ाने में, है ना। सीख तो आप 2 दिन में भी जाओगे, मेन चीज़ है आपको टाइपिंग स्पीड बढ़ानी है। तो टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए करोगे क्या, आपको कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करनी है। सिंपली एक कीबोर्ड आपके पास होना चाहिए, उस पर प्रैक्टिस करो। इस तरह का एक कीबोर्ड कोई सा भी ले सकते हो, किसी भी कंपनी का ले सकते हो, बहुत सारी कंपनीज सेल करती हैं, तो जो आपको अच्छा लगे ले सकते हो, उसमें इस कीबोर्ड का कोई इशू नहीं है ना। इसके बाद अल्फ़ाबेट पोजीशंस को आपको याद करने की कोशिश करनी है, मतलब जो भी आपके पास कीबोर्ड होगा उसको आपको अल्फ़ाबेट पोजीशन आपको फिंगर्स रखनी है, उसके हिसाब से करना है। मैं इस पर भी आपको एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि टाइपिंग कैसे करनी है और कैसे आपकी टाइपिंग इंक्रीज होगी स्पीड, है ना। तो उसके ऊपर भी मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं प्रॉपर बता दूंगा आपको कैसे टाइप करना होता है। ठीक है, बाकी टच टाइपिंग की प्रैक्टिस करेंगे, मतलब फिंगर्स पर जो कीबोर्ड है उस पर फिंगर्स रखनी है और स्क्रीन पर देखकर आपको टाइपिंग करनी है। ठीक है, मतलब आपको कीबोर्ड नहीं देखना, इसको हम लोग टच टाइपिंग बोलते हैं। ठीक है, और बाकी रेगुलरली अगर आप 1 घंटे प्रैक्टिस करते हो 15-15 या 10-10 मिनट के स्लॉट में, तो उससे काफ़ी ज़्यादा आपको फ़र्क पड़ेगा। ठीक है, तो रेगुलरली आपको प्रैक्टिस करनी 10 से 15 मिनट। ठीक है, और आप इनिशियल लेवल पर क्या करोगे, आपको प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस कैसे करोगे, आपको ए से लेकर जेड तक पूरा लिखना है, ABCD से लेकर के जेड तक पूरा का पूरा टाइप करते चले जाना है बिना देखे। ठीक है, पहले शुरुआत में हो सकता है आपको देख के करना पड़े, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करने लगोगे तो आप बिना देखे कर पाओगे। ठीक है, तो ए से लेकर जेड तक आपको बिना देखे प्रैक्टिस करनी है 1 पेज। ठीक है, जब ये प्रैक्टिस कर लोगे तो उसके बाद सेकेंड नंबर पर आपको प्रैक्टिस करना है द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स अपॉन राइट ओवर अ लेजी डॉग। ठीक है, ये जो सेंटेंस है इसमें सारे वर्ड्स हैं ए से लेकर जेड तक। ठीक है, तो इसको भी एक प्रैक्टिस करोगे। इन दोनों को प्रैक्टिस करने से आपकी बेसिक जो अंडरस्टैंडिंग है कीबोर्ड को लेकर के वो सब बढ़िया हो जाएगी,
और आप अच्छे से टच टाइपिंग सीख जाओगे बेसिकली और करने लगोगे आसानी से। ठीक है, तो ये आपको प्रैक्टिस करनी है अच्छे से रेगुलर बेसिस पे। और आप जो भी एक्सरसाइज लगा रहे हो, जैसे भी टाइपिंग कर रहे हो, जिस भी बुक से कर रहे हो, आपको उस एक्सरसाइज को करने से पहले इस एक्सरसाइज को सबसे पहले करना है। ठीक है, मतलब शुरुआत के 15 मिनट कम से कम आपको इन दोनों एक्सरसाइज को करना है। ठीक है, 5-7 मिनट दोनों को करना ही करना है। ठीक है, उसके बाद फिर आप जो भी आप पैराग्राफ लेके कर सकते हो या जो भी आपके पास बुक है उससे लेके कर सकते हो। ठीक है, अगर आपके पास कोई बुक नहीं है तो आप इस बुक को ले सकते हो, जिसमें आपको 50+ टाइपिंग के सेट मिल जाएंगे। आपको 1 बाय 1 करके जो है प्रैक्टिस करते चले जाना है। 1 बाय 1 करके प्रैक्टिस करोगे, 50+ सेट्स हैं, आराम से आपके एग्ज़ाम तक सारे आप सेट ख़त्म कर लोगे। और विद आपको वर्ड लिमिट भी नीचे लिखी हुई है, तो आपको पता रहेगा आपने कितने वर्ड कितने टाइम फ्रेम में कवर किए, है ना। तो और टाइप करने के लिए आप नोट पैड का यूज़ कर सकते हो, जो सॉफ्टवेयर है। MS वर्ड का यूज़ कर सकते हो। ठीक है, MS वर्ड या फिर नोट पैड, इन दोनों में ही प्रैक्टिस करना है, इसके अलावा और किसी में करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, क्योंकि शुरुआत पे इनिशियल लेवल पे आपको नोट पैड या MS वर्ड आपके लिए बेस्ट है। ठीक है, तो पहले आप इसी पे प्रैक्टिस करो, उसके बाद फिर हम लोग आगे कैसे वेबसाइट्स पे कैसे प्रैक्टिस करनी, वो सब चीज़ें भी हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन इनिशियली आपको नोट पैड और MS वर्ड पे ही करनी है, तो आप ये कर सकते हो। ठीक है, बाकी बुक के बारे में आपको पता ही है, 50+ टाइपिंग के सेट है यहाँ पर। एक्चुअल एग्जाम बेस्ड सेट है, तो आपको पता रहेगा एग्जाम में कैसा पूछा जाएगा। और लोएस्ट कॉस्ट में आपको ये बुक मिल जाएगी, एडिशनल 30% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया, वहाँ से जाके आप इसको बाय कर सकते हो। आई दोस्तों, तो आई होप आप सभी के जो भी डाउट्स थे, जो भी क्वेश्चंस थे, वो क्लियर हो गए होंगे। और अब आप लोग बिल्कुल ही परेशान मत हो, अब Tier 3 की तैयारी शुरू कर दो अपनी तरफ से और बेसिकली लग जाओ उसी में। ठीक है, और अलग से वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि जब एग्ज़ाम आएगा। एग्ज़ाम आज जब वो आपका रिज़ल्ट आएगा बेसिकली Tier 2 का, वो आप मान के चलो 4 महीने कम से कम उसमें लगेंगे, अभी भी 3 से 4 महीने लगेंगे। तो उसी हिसाब से आपको उसी टाइम फ्रेम में आपको टाइपिंग अपनी बढ़िया कर लेनी है। ठीक है, बाकी आई होप आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, आज की क्लास हेल्पफुल रही होगी आप लोग के लिए। वीडियो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ शेयर कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में तो कोई नए हैं तो। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स, आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम पर यहाँ पर आपको सारे इंपॉर्टेंट PDF नोटिफिकेशन भी क्लासेस से रिलेटेड और एग्ज़ाम से रिलेटेड मिलती रहेगी, तो आपको कोई भी नोटिफिकेशन मिस नहीं होगी। तो ज्वाइन कर सकते हैं आप सभी। ठीक है दोस्तों, तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।